अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं अपने कबूतरों को ये ग्रिड डालने लगा हूँ। देखना कितने शौक से खाते हैं ये देखो दोस्तों, ये परिंदे कितने शौक से खा रहे हैं। ये दाना छोड़ के ग्रिड खाते हैं। मार के आगे ये देखें दोस्तों, कितने शौक से खा रहे हैं। अभी ये आपको मैं इसके साथ एक जोड़े का शौक कराता हूँ, जिसके दो तीन कली के बच्चे जेठ में रातें रह जाते हैं। दोस्तों, इस कबूतर को हमारे पास 14-15 साल हो गए हैं। ये कबूतर हमारे पास स्टंप में आया था। इसका नाम हमने मोर हमारा रखा हुआ है। ये दोस्तों शौक करो इसकी आँख का। ये दूसरी आँख का शौक करें। ये कबूतर पकड़े कभी नहीं, इसलिए थोड़ा बुरा मनाते हैं। ये दोस्तों शौक करें इसके पल्ले का। माशाल्लाह इसके बच्चे हमारे पास जेठ में 42-43 प्लस टेम्परेचर में दो तीन कली के बच्चे इसके रातें रह के वापस आते हैं। ये दूसरे पर का शौक करें। ये दोस्तों इसकी दुम है और ये है पूरा कबूतर। दोस्तों, ये मादी उसके साथ लगी हुई है। हमने इसका नाम रखा हुआ है बरीक तिल वाली। ये मादा की आँख का शौक करें। दोस्तों, इसकी आँख की जूमिंग चेक करें, किस तरह आँख को फेरती है। ये दूसरी आँख का शौक करें। ये मादा भी बच्चों पे थोड़ी सी कमज़ोर हुई है। दोस्तों, इसके पर का शौक करें। माशाल्लाह ये बच्चों का बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। ये दूसरे पर का शौक करें। दोस्तों, इसकी दुम। और दोस्तों, ये पूरी माता।